हमेशा कहते हैं डायमंड्स आर अ गर्ल्स बेस्ट फ्रेंड. मैं कुछ अलग नहीं हूँ, मेरे भी बेस्ट फ्रेंड डायमंड्स ही होते हैं, आप देख सकते हो. बट जो ये दौर चल रहा है लैब ग्रोन डायमंड्स का, ये बहुत ही अच्छा है, क्योंकि लैब ग्रोन डायमंड्स आर सस्टेनेबल, इको फ्रेंडली, एंड ऑल्सो यू हैव द अफोर्डेबिलिटी फैक्टर दैट कम्स इन. यू नो टुडे विथ लैब ग्रोन डायमंड्स हर एक की चाहत पूरी हो सकती है, आपके अलग अलग शेप्स, कलर्स, एंड आपको इतनी वैरायटी मिलती है, और वही प्राइस में जो आप एक नेचुरल डायमंड लोगे, एंड यू कैन कम टेक अ लैब ग्रोन डायमंड, यू कैन हैव द ऑप्शन ऑफ टेकिंग 10 डिफरेंट थिंग्स वर्सेस जस्ट ओनिंग दैट वन पीस ऑफ ज्वेलरी. सो द क्वांटिटी ऑफ ज्वेलरी दैट अ गर्ल कैन ओन, एंड यू नो मेन आर इवन लविंग डायमंड्स, लविंग ज्वेलरी नाउ. They are taking it, they wear ear studs, they wear necklaces, they wear bracelets, they wear rings. So there are so many options, and you know that you're not harming your ecosystem. You know that's the main thing. Nor are you putting people's lives in danger when they go mining to take those natural diamonds out. There's less wastage. So in all, it is the most practical, affordable solution, and they're so beautiful you can't tell the difference at all. So when you want to have a lot of variety, when you want that anyone, a teenager can save money now and come in and buy something. That's the beauty of the lab grown diamonds. Amisha ji, main notice kar raha hu aapne beautiful necklace pehna hai, uske bare mein kuch bataiye. Sakina bhi likha aur Amisha bhi likha hai uske upar, thoda sa bataiye us necklace ke bare mein. Well, ye Sakina Amisha necklace gadar ke promotions ke waqt maine pehna tha, aur सब ने इतनी कॉम्प्लीमेंट्स दी इसके बारे में, क्योंकि अब मुझे पता नहीं कि मेरा एक्चुअल नाम अमीशा है या सकीना है, क्योंकि जहाँ भी मैं जाती हूँ सकीना मैम, सकीना मैम, सकीना जी या मैडम जी, क्योंकि तारा सिंह हमेशा सकीना को मैडम जी बुलाते हैं फिल्म में गदर वन से. तो ये एक तरह की मेरी आइडेंटिटी बन गई है. इसलिए आप देखोगे कि पिंक के दो हार्ट्स है, विच इज़ माई फेवरेट पिंक डायमंड्स आर माई फेवरेट, एंड यू नो पिंक हार्ट शेप इज़ माई फेवरेट. सो इट्स लाइक सकीना लव्स अमीशा, अमीशा लव्स सकीना, क्योंकि अब सकीना और अमीशा में अंतर नहीं रह गया. सो दैट इज़ द होल, एंड लोगों ने इतना पसंद किया ये, और नोटिस इतना किया कि मैंने डिसाइड किया कि अभी मैं उसे उतारूंगी, अनलेस ऑफ कोर्स यू नो देयर इज अ स्पेसिफिक रीज़न. I have to wear a particular kind of jewelry or a garment, and I need to take it out. It's always on my neck. Ma'am, when you just see your product ki aapne quality aur variety bhi dekha, ji kaisa laga? Wahi main bol rahi hu, bahut hi acha variety hai. Har ek ke liye kuch hai yahan pe. Valentine's around the corner hai, to everyone can rush in to buy their loved ones you know something. And jewelry today is not restricted only to women. That's the beauty, is it's that anyone can wear it. Men love jewelry too, and there are such cool designs that abhi ajeeb nahi lagta jab aap ek aadmi ya ladke ko bhi dekhte ho jewelry ke sath. It's cool, you know. So there's something for everyone, and I am wishing them the best of luck. You know, ye unki pehli flagship store hai, and I hope that there are many many more, and not only in Bombay but around the country. Amisha ji, Valentine's week chal raha hai aur aapke sabhi fans janna chahte hain ki is saal Amisha kya karne wali hai Valentine's pe. Jaise har saal karte hain waise main single hu 15 saal se, 16 saal se koi boyfriend to hai nahi, to I'll be working on Valentine's. I'm in Dubai, I leave day after night for Dubai, and I'm working on Valentine's. But I'll be with a lot of special people. The people that I'm working with, you know, are a good group of friends, and everyone will be there. So, hum aapas mein celebrate karenge. Agar kisi fan ko aapko agar impress karna ho, to kya karna hoga is Valentine? Dua kare ki meri har film gadar machaye. That will be the best Valentine. Kya baat hai? Fir success ke saath main aage jewelry khareed sakti hu. Haan, main yehi bol rahi thi, Vanios se jewelry khareed ke inko gift kar. Amisha ji, how was your experience? इट्स अ वेरी क्यूट स्टोर. जैसे मैंने कहा, वैरायटी बहुत अच्छी है. उन्होंने हमारे डायमंड जैसे पीएम श्री नरेंद्र मोदी जी के लिए खास डायमंड बनाई है, जिनका नक्शा, उनके फेस का नक्शा एक डायमंड पे है. तो मैंने अंदर यही बोले, हमारे डायमंड पीएम का एक डायमंड, यू नो. सो दैट इज़ यूनिक. दैट वॉज द फर्स्ट टाइम आई हैव सीन समथिंग लाइक दिस, विच इज़ लवली.
and I'm sure that they're going to keep coming out with some fantastic and unique designs. Ma'am, Amisha ji is here. Kya kehna chahenge? Amisha ji aur his brand kaise connect karti hai aur why Amisha for this brand? She is so pure, she is so precious, and so is our brand. Our tagline says it all about her. See, I'll tell you one thing. Sakina ka matlab bhi pak hai, pure. And that's the reason ये Prophet Muhammad की बेटी का नाम था और जब गदर बना रहे थे तो उनको लगा कि सकीना जैसे कैरेक्टर के लिए उनको एक बहुत ही प्योर मासूम साफ सुथरा नाम चाहिए था इसलिए नाम रखा सकीना एंड सो शी जस्ट सेड इट यू नो कि डायमंड्स आर प्योर सकीना इज प्योर मिशा इज प्योर व्हाट एंड सस्टेनेबल आल्सो सिंस एजेस शी हैज बीन वर्किंग एंड शी इज लुकिंग सेम बिकॉज़ डायमंड्स नेवर लूज देयर लस्टर जस्ट लाइक अमीशा एब्सोल्युटली गिफ्ट करने वाली है मैम को कोई पीस ऑफ ज्वेलरी यस एब्सोल्युटली अच्छा मैम मैं हमेशा पर मैं चाहता हूं योगा जी है सांता कॉल रेंज पे ओपन हुआ है जी आजकल वैलेंटाइन भी चल रहा है तब क्या बिल्कुल अभी वेन्यू खुल गया है तो उनको आना ही चाहिए आपके फूलों के सकीना बोले कुछ और होता है नहीं बिल्कुल जैसे मैंने कहा अभी ज्वेलरी जो है सिर्फ लड़कियों के लिए रिस्ट्रिक्टेड नहीं है तो ये ऑप्शन लड़कियों के लिए भी है कि वो अपने हस्बैंड्स फादर्स ब्रदर्स बॉयफ्रेंड सब के लिए कुछ खरीद सकें यू नो अरे आप लोग ने मौका ही नहीं दिया मुझे शॉपिंग करने आपके सवाल पे सवाल फोटो पे फोटो में कैसे शॉपिंग करूं इन्होंने चार पांच चीजें यूज करी है मैंने अलग से रखवाई है मैंने कहा कि यू नो एट पीस आके जब यहाँ कोई भीड़ भाड़ नहीं होगी मैं आके देख लूंगी वन ऑफ आवर मोस्ट प्रेशियस डिजाइंस चूज करी है और ये हमारे मोदी जी कोलकी में एनग्रेव है So this is what I was talking about. हमारे डायमंड जैसे पीएम के लिए एक डायमंड उनका नक्शा बना हुआ है अमीशा आई वॉन्टेड टू कॉमेंट हमने आपके चॉइस के बारे में तो सुना लेकिन अगर मेल ज्वेलरी की बात की जाए तो हादिर ने कुछ ज्वेलरी पहनी है रेकमेंड करना चाहेंगे फॉर मेन दिस इज व्हाट आई मीन कि आजकल यू नो ज्वेलरी इज नॉट जेंडर बायस इट्स मेंट फॉर एवरीबॉडी So he it goes with his personality. He's looking super cool, you know, and he's looking super cool with it. So yeah, guys, come in and shop with him. Sir, when you're, की क्या USP होने वाली है? क्या कहना चाहेंगे Pan India. Pan India हम लोग एक ही है. Ethical सारी हमारी policies हैं. सब कुछ transparency है. और हम चाहते हैं कि इसी policy से हम सबको फायदा दे. और ये जो हमारा product है, जैसे कि lab grown. तो ये जैसे अमीशा जी ने सारा बहुत अच्छे से समझा दिया हमारे से बेहतर समझा दिया इसका तो डेफिनेटली डायमंड के मुकाबले ये लैब ग्रोन आज की डेट में ये आई वुड इन शॉर्ट समराइज के लैब ग्रोन इज द फ्यूचर आप कुछ बोलना चाहते हैं सर 2024 हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है जनवरी में हमको राम मंदिर मिला और फरवरी में वेन्यूअर ज्वेल्स तो हम सबके लिए बहुत खुशी का मौका है जय श्री राम आप क्या कहना चाहेंगे सर इस न्यूली मैं ये कहना चाहूँगा वेन्यूअर ज्वेल्स के लैब ग्रोन डायमंड्स दे हैव एक्सीलेंट रिटर्न एंड एक्सचेंज पॉलिसी दे हैव कम एट अ वेरी इकोनॉमिकल चॉइस द डिज़ाइंस फिनिशिंग इज एक्सक्विजिट अब डायमंड सबकी रीच में है ये सस्टेनेबल है जब हम ये खरीदते हैं तो हम एक प्रॉमिस करते हैं मदर नेचर को अपनी फैमिली को कि ये एवर लास्टिंग पीस ऑफ ज्वेलरी है विच विल लास्ट फॉर एवर एंड इट हैज़ कम एट अ गुड प्राइस जो बचा हुआ पैसा है वी कैन सेव इट फॉर आवर फैमिली एंड ऑफ कोर्स लाइक आई सेड इट हैज़ एक्सीलेंट रिटर्न एंड एक्सचेंज प्रपोजिशन फ्रॉम वेन्यूअर ज्वेल्स सो आई इनकरेज एवरीवन टू स्विच टू अ बेटर चॉइस स्विच टू द फ्यूचर and let's all save our environment thank you wo aap dukan mein ja ke aadesh lab grown diamonds already offer pe hai sir jo 4 lakh ka natural diamond aata hai you can buy it for less than 50,000 that is an offer in itself the offer is to buy it at a good price the offer is to buy it for your family buy it for the future buy it for the environment and save this earth that is the offer thank you तो मैं अमेरिका जा रही थी पढ़ाई करने के लिए बॉस्टन में टफ्ट्स यूनिवर्सिटी मेरी इकोनॉमिक्स डिग्री मैंने वहाँ से हासिल की थी
तो उसके 2-3 हफ्ते पहले मुझे एक एड फिल्म की शूट करनी थी. मैंने नाइल शैम्पू का लॉन्च किया था एंड ऑल्सो फेम ब्लू ब्लीच, और उससे कुछ पॉकेट मनी आया था और मैंने उस पॉकेट मनी को ज्वेलरी खरीदने के लिए इस्तेमाल कर दिया था. और जब मैं कैथीड्रल एंड जॉन कॉनन स्कूल, जो मुंबई का नंबर वन स्कूल है, उसकी हेड गर्ल बनी थी, तो फैमिली की तरफ से मुझे यू नो माय फर्स्ट डिज़ाइनर वॉच, रोलेक्स वॉच विद डायमंड्स मिला था. जब मैं यूनिवर्सिटी से टॉप ऑनर्स गोल्ड मेडल से ग्रेजुएट हुई थी, तो मुझे मेरा पहला गोल्ड वॉच विद डायमंड्स इन कार्टिये ब्रांड में मिला था. सो माय लव अफेयर विद ज्वेलरी हैज़ ऑलवेज बीन देयर. इट वाज ऑलवेज की बर्थडेज पे जब रिश्तेदार पूछते थे कि हम आपको क्या दें, तो मैं कहती थी या तो मुझे इंसाइक्लोपीडिया किताबें, या मुझे ज्वेलरी दो, या तो पैसे दे दो ताकि मैं किताबें खरीदूँ, या सब एक पैसे एक करके मैं ज्वेलरी खरीदूँ. सो इट वॉज ऑलवेज बिटवीन ज्वेलरी एंड बुक्स. सो या टू आंसर योर क्वेश्चन, थैंक यू सो मच.